जल्दी जल्दी खाना खाते समय है हमें हिचकी क्यों आती है? देखो, खाना और सांस एक ही पाइप से बॉडी के अंदर जाता है जिसका नाम है इसोफेगस, और हमारी गर्दन के अंदर एपिग्लॉटिस होता है। खाना खाते समय है एपिग्लॉटिस बंद हो जाता है जिससे खाना स्टमक के अंदर चला जाता है, और सांस लेते समय एपिग्लॉटिस ओपन हो जाता है जिससे सांस लंग्स के अंदर चला जाता है। लेकिन जब हम जल्दी जल्दी खाना खाते हैं तो एपिग्लॉटिस कंफ्यूज हो जाता है और खाना लंग्स पाइप में चला जाता है। खाने को निकालने के लिए डायफ्राम लंग्स पर प्रेशर डालता है जिससे हमें हिचकी आती है।